الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون وقال سبحانه وتعالى ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا اخبركم بما هو اخوف عليكم عندي من المسيح الدجال قالوا بلى يا رسول الله قال الشرك الخفي يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر الرجل إليه رواه الإمام أحمد في مسنده أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك معزز طلباء وطالبات تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے کہ جس نے ہم پر آج بارش برسائی اس کا بڑا فضل اور اس کا بڑا کرم ہوا ہم پر اور جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو یہاں بیٹھ کر علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی یہ بڑی نعمت ہے اللہ پاک کی اس پر جتنا شکر کیا جائے کم ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ علم نافع عمل صالح کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے آمین الدروس المهمه لعامه الامه اهم دینی اسباق پہلا اپنی نوعیت کا علمی دورہ علمی کورس اس شہر حیدرآباد میں شروع کیا گیا ہے کل اس سلسلے کی یہ دوسری کڑی دوسری کلاس ہے کل ہم نے کچھ بنیادی باتیں اس کتاب کی پڑھی ہیں اور آپ کی خدمت میں وہ چیزیں واضح بھی کی گئی ہیں قبل اس کے کہ آج کی ہماری دوسری کلاس جو کہ 23 رجب 1432 ہجری مطابق 26 جون 2011 عیسوی پیر کی یہ رات پیر ہے نا رات اتوار کا دن ختم ہونے کے بعد پیر کی یہ شب بعد نماز مغرب مسجد صفہ معین باغ ریاست نگر حیدرآباد ہندوستان میں ہو رہا ہے قبل اس کے کہ ہم آج کی اپنی کلاس شروع کریں کل جو ہوم ورک دیا گیا تھا امید ہے کہ انشاءاللہ آپ طلبہ و طالبات نے ہوم ورک ضرور کیا ہوگا کیا تھا ہوم ورک واجب البیت سورہ فاتحہ اور سورہ زلزال سے لے کر سورہ ناس تک سورتوں کو زبانی یاد کرنا صحیح تلفظ کے ساتھ مخارج کے ساتھ یہ ایک ہوم ورک تھا دوسرا سورہ فاتحہ اور تین جو سورے ہیں سورہ اخلاص اور معدتین اس کا ترجمہ یاد رکھنا اور تفسیر پڑھنا تو انشاءاللہ سب یہ اپنا ہوم ورک کر لیے ہوں گے انشاءاللہ دیکھنے کے لیے تو وقت نہیں ہے لیکن امید کرتا ہوں کہ آپ نے انشاءاللہ یہ کام کیا ہوگا جو مصروفیت کی وجہ سے یا کسی وجہ سے نہیں کر سکے ان کے لیے ٹائم ہے انشاءاللہ کل سے وہ اپنا یہ پچھلا ہوم ورک پلس آج کا انشاءاللہ جو ہوم ورک دیا جائے گا دونوں یاد کریں ایک اور ایک تیسرا ہوم ورک بھی ہم نے دیا تھا کل سوالات کے جوابات یاد کرنا میں ایک دو سوال کرتے ہوئے سلسلہ آگے بڑھاتا ہوں انشاءاللہ کیونکہ مقصد یہ ہے کہ حاصل ہو کوئی چیز سننا جانا بہت ہوا اب تک اب سننا سننا
याद रखना और अमल करना और दूसरों तक फैलाना इंशाल्लाह, ठीक है। इल्म, अमल, दावत और सब्र, कामयाबी की चार रास्ते, इल्म, अमल, दावत और सब्र, ये इल्म हासिल कर रहे हैं इंशाल्लाह, इसके बाद अमल भी होगा इस पर, फिर इसको फैलाएंगे भी, और इस सिलसिले में जो मुश्किलात आए उस पर सब्र करेंगे। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल्लज़ीना आमनु वअमिलुस सालिहात वतवासौ बिलहक वतवासौ सब्र। चार काम में से पहला काम हो रहा है यहाँ पर, उसके साथ साथ दूसरा काम जो इल्म हासिल किया जा रहा है उस पर अमल भी होना। चलिए, कल पहला लेसन हम पढ़े थे, पहला सबक सूरह फातिहा और कुछ मुख्तसर छोटी सूरतों के बारे में। सूरह फातिहा की तफसीर तर्जमा कल पढ़े और सूरतों के बारे में भी पढ़े। तो सूरह फातिहा में एक जो आयत है, इयाका नअबुदु वइयाका नस्तईन, इसका क्या माना है? हाथ उठाएं कोई। जी आप, इयाका नअबुदु वइयाका नस्तईन। जी जी, ऐ परवरदिगार नहीं है, सही जवाब है, बैठ जाए जज़ाकल्लाह। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही पना तुझसे ही मदद मांगे, आपने यही कहा ना, मदद मांगे। जी चलिए, इसके बाद दूसरा सबक हमने पढ़ा, बल्कि उससे पहले गैरुल मक़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, इसकी भी तफसीर बताई गई, इंशाल्लाह याद होगी। लेसन नंबर टू हमने पढ़ा और वो है इस्लाम के अरकान, इंशाल्लाह सबको याद होंगे कि इस्लाम के अरकान क्या हैं। इस्लाम का माना भी बताया गया था, इस तरफ से कोई जवाब दे सकते हैं कि इस्लाम का क्या माना है जो कल पढ़ाए थे? और जवाब का तरीका ये होगा कि हाथ उठाएं, तो फिर हम पूछेंगे तो बताना। एक हाथ इतने में से उठाए। जी, लघवी माना, इस्तिलाही माना, पूरा माना? जी, तौहीद के इकरार के साथ अल्लाह तबारक व तआला की इताअत करना और शिर्क और अहले शिर्क से बरात का इजहार करना। जी, इस्लाम के अरकान कितने हैं? पीछे अब तो पूरे हाथ उठना है, तो इस्लाम, दीन, अरकान, वो जो आठ दस अरकान बताए गए थे ना कल इस्लाम के, वो याद रख, वो किसको याद है ज़रा देखेंगे। बिस्मिल्लाह, जल्दी। जी पीछे वाले भाई, जी भाई, आप ही। जी, इस्लाम के पाँच अरकान हैं, सुनिए, पीछे बैठकर कह रहे हैं पांच अरकान, कोई और बताएं भाई, इस्लाम के अरकान पक्का? ऐसा यकीन रहना, पक्का पांच ही, बहुत अच्छे। पहला रुकन, जल्दी। जी, खाली तौहीद, तो तौहीद को क्या, शहादत, अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दूसरा रुकन, नमाज कायम करना, एक एक। तीसरा रुकन, रोजा, कौन से, शवाल के छह रोजे नहीं जरूरी है ना, जवाब पूरा। मुहर्रम, रमजान के रोजे रुकन है। जी, चौथा रुकन ज़कात, एक एक। पांचवा और आखिरी रुकन हज। अब कौन अब्दुल्ला हमको बताए कि ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या उर्दू तर्जमा है सही? जी, ला इलाहा इल्लल्लाह का सही तर्जमा। जी अच्छा, ये मतलब है, ये तर्जमा, ट्रांसलेशन, तर्जमा कोई नहीं है, मतलब हम अच्छी उर्दू में बोलिए, वो तो कोई नहीं माबूद सिवाय अल्लाह के, ऐसा बोले तो नंबर कटता इम्तिहान में। एक है, हाथ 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 से। जी, क्या बात है, अल्लाह जज़ाक, ये है अब्दुल्ला, अल्लाह के सिवा कोई हकीकी माबूद नहीं, ये है ला इलाहा इल्लल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के जो तकाजे हैं उनमें से कोई एक तकाजा बताएं। जी, अल्लाह के रसूल सल्लम की इताअत करना, चार में से एक, एक और कोई बता दें, अल्लाह के रसूल सल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक इबादत करना। ला इलाहा इल्लल्लाह के अरकान, शाबाश, बोलिए। नहीं नहीं, एक मिनट, कितने बोलिए बस, ला इलाहा इल्लल्लाह के अरकान सात या आठ, शाबाश। और कोई अच्छे हैं, कोई और बोलेंगे? सात या आठ, शाबाश, ये असली शाबाश। दो रुकन है ला इलाहा इल्लल्लाह,
सात या आठ, ये कह रहा है, शाबाश बोलते खुश हो गए। नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह के दो अरकान हैं, नफी और इस बात। फिर ये सात आठ क्या है ला इलाहा इल्लल्लाह के? नहीं ना, हर एक को बीवी, जिससे निकाह हुआ वो बीवी है ना, ऐसा जो चीज जो है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह के अरकान है सात या आठ। शुरूत शरायत, शुरूत है वो कंडीशन, शुरूत। उसमें से कोई एक शर्त ला इलाहा इल्लल्लाह, इल्म, और एक यकीन, और कोई इखलास, और एक मोहब्बत, बहुत अच्छी। और भी चलते तौहीद के तीन किस्में, कल एक मिनट सवाल नहीं हुआ अभी। तौहीद के तीन किस्में हैं, रुबूबियत, उलूहियत, अस्माउ सिफात। इसकी दलील क्या है कि तौहीद की तीन ही किस्में हैं, चार और पांच क्यों नहीं हो सकती हैं? अब बोलिए सूरह मरियम, क्या दलील है वो? सवाल सुनिए भाई, तौहीद की अगर आपसे कोई पूछे, भाई आप क्या किताबों में लिखते हैं, बोलते रहते हैं खुतबों में, तकरीरों में, तौहीद की तीन किस्में हैं, रुबूबियत, उलूहियत, अस्माउ सिफात। अरे भाई चौथी किस्म भी तो हो सकती है, तौहीद हाकिमियत या कुछ और। बहुत अच्छे शेख, जजाकल्लाह खैर। इस्तिक़रा इसकी दलील है, इस्तिक़रा जरा बताएं शेख, जजाकल्लाह खैर। इमाम है माशाल्लाह, हाँ इमाम, इमाम ही बताए सही, इमाम इमाम ही बताए, इसीलिए उलमा का अदब जरूरी है जी। इस्तिक़रा क्या है? तौहीद अस्माउ सिफात, यानी कुरान और सुन्नत को पढ़कर उलमा ने यह अख़्ज़ किया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी तीन ही बातों पर जोर दिया है, एक तौहीद रुबूबियत है, दूसरा तौहीद उलूहियत है, तीसरा अस्माउ सिफात है। जज़ाकल्लाह खैर, फतहल्लाहु अलैक, बारकल्लाहु। इस्तिक़रा कहा जाता है, ये दलील इस्तिक़रा है, तौहीद की तीन किस्में, इसकी दलील इस्तिक़रा। जैसा कि इमाम साहब ने वजाहत किया कि कुरान में यही तीन ही मिलती हैं दलील किस्में तौहीद की, हदीसों में भी तीन किस्म, कोई चौथी किस्म की तौहीद किताब और सुन्नत में मौजूद नहीं है। चलिए बात रुकी थी शिर्क पर, तौहीद की तीन किस्में, बाज़ उलमा ने दो किस्में बयान की हैं, बाज़ उलमा ने तीन किस्में बयान की। एक और एक बात ज़रूरी, अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तौहीद के लिए पैगम्बरों को मबूस किया और हम इंसानों को पैदा किया और जिन्नों को, वो कौन सी किस्म की तौहीद है? रुबूबियत है या उलूहियत है? उलूहियत है। ये बहुत अहम नुक्ता है। रुबूबियत के कायल थे मुशरिकी ने मक्का, अहले मक्का, या जिन कौमों की तरफ पैगम्बरों को भेजा गया। कुरान पढ़ने से ये बात मालूम होती है, कुरान की आयतों में इस बात का जिक्र है कि वो लोग ऑलरेडी पहले ही से अल्लाह को रब, खालिक, मालिक और बाद अल्लाह के अस्माओ सिफात पर उनका ईमान था। गड़बड़ अगर थी तो उलूहियत में, एक अल्लाह की खालिस इबादत नहीं की जाती थी, अल्लाह की इबादतों में दूसरों को मिलाया जाता था। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने जब दावत दी उनको ला इलाहा इल्लल्लाह की तरफ, तो उन लोगों ने क्या कहा, जिसको कुरान ने बयान फरमाया, अजअल आलिहता इलाहा वाहिदा इन हादा लशयउन उजब, क्या सारे माबूद हमारे इतने सारे एक हो गए कि एक अल्लाह की इबादत करें अब, किसी और की नहीं करना, यह तो बड़ी अजीब बात है। तो तौहीद उलूहियत, एक अल्लाह की खालिस इबादत करना, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करना, ये मकसद है, समझ में आ रहा है? ये है तमाम अंबिया की बहसत का मकसद, या अल्लाह तबारक व तआला ने हमको जिस चीज़ के लिए पैदा किया। चलिए तो अब तक हमने तीन सबक पढ़े हैं, थोड़ा सा तरतीब में वो हुआ है। कल पहला सबक हमने पढ़ा है सूरह फातिहा और तीन सूरतें, दूसरा सबक यानी लेसन नंबर टू इस्लाम के अरकान, लेसन नंबर थ्री ईमान के अरकान, लेसन नंबर फोर, चौथा लेसन हमने कल शुरू किया उसको, तौहीद और उसकी किस्में, जो बाकी है तकमिला आज होगा इंशाल्लाह, जिसमें शिर्क भी है और शिर्क की किस्में भी मौजूद हैं। इस्लाम और ईमान के बारे में एक आखिरी सवाल, मैंने कुछ बात बताई थी इस्लाम और ईमान के बारे में जी, किसी को याद है? इस्लाम जाहिरी चीज़ों का नाम है, ईमान बातिन चीज़ों का, बस नहीं पूरी बात नहीं हुई जी, यह है जवाब।
بہت اچھے. صرف اسلام اگر ذکر ہو, صرف اسلام, تو ایمان بھی اس میں انکلوڈ ہوگا. ایمان ذکر ہوگا تو اسلام بھی اس میں انکلوڈ ہوگا. لیکن ایک ہی جگہ اگر اسلام ایمان دونوں ذکر کیے جائیں گے تو اسلام ظاہری چیزوں کا نام ہے اور ایمان باطنی چیزوں, عموم و خصوص مطلق. اہل علم نے اس کو بیان کیا. چلیے, شرک اور اس کی قسمیں چوتھے سبق میں. یہ چیز شرک کس کو کہتے ہیں؟ کل ہم نے بتایا شرک کہتے ہیں ملاوٹ کو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو ملانا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو ملانا یہ شرک ہے. تو صاحب کتاب نے علامہ شیخ بن باز رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے کہ شرک کی تین قسمیں ہیں. تین قسمیں. پہلی قسم شرک اکبر, مذکرے میں ہے یہ چیز. شرک اکبر پہلی قسم, دوسری قسم شرک اصغر, تیسری قسم شرک خفی. یہ شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا. شرک اکبر کس کو کہتے ہیں اور اس کی کیا مثال ہے اور اس کا کیا نقصان ہے؟ نہیں, سوال نہیں ہے, سوالات ختم آج کی کلاس ہے. شرک اکبر, بڑا شرک. اکبر یعنی بڑا. اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی زندگیوں میں سب سے بڑا تجھ کو ہی سمجھیں. ہمارے پاس مال بڑا ہو گیا, بیوی بچوں کی محبت بڑی ہو گئی اور دوسری چیزیں بڑی ہو گئی کہ ہم کو بلایا جاتا, بتایا جاتا ہے, مؤذن صاحب اذان میں کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, حیا علی الصلاۃ, آؤ نماز کی طرف. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی اور بھی بڑی چیز ہے, نعوذ باللہ من ذالک. اور اللہ کی عبادت کرنے اور اپنی زندگی کے مقصد میں پورے ہونے اترنے کے لیے نہیں جاتے ہیں مسجد. اللہ ہماری ہدایت فرمائے, آمین. تو شرک اکبر, بڑا شرک کس کو کہتے ہیں؟ علماء نے اس کی تعریف جو بیان کی ہے مختلف ہے. بعض علماء نے کہا ہے کہ شرک اکبر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادتوں میں سے کسی ایک قسم کی عبادت کو غیر اللہ کے لیے پھیرنا. بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہوتی ہے, دعا, نظر و نیاز, سجدہ, رکوع, استغاثہ, استعادہ, توکل, نظر و نیاز, ذبح, ہے نا, دعائیں عبادات ہیں. عبادت کی بہت ساری قسمیں ہیں. تو علماء نے فرمایا صرف شیء من انواع العبادت لغیر اللہ, شرک اکبر اللہ کی عبادت کی قسموں میں سے یا عبادت کے اقسام میں سے. اقسام مانے ٹائپس آف ورشپ. عبادت کی قسموں میں سے کسی ایک قسم کی عبادت کو غیر اللہ کے لیے پھیرنا, کیا ہے یہ؟ شرک اکبر. مثال, انسان سجدہ اللہ کو کرتا ہے, ٹھیک ہے, دعائیں اللہ سے کرتا ہے, نظر و نیاز اللہ کے لیے ہے, قربانی اللہ کے لیے ہے, لیکن قبر کا طواف کرتا ہے. طواف کس کا کرتا ہے؟ قبر کا. تو یہ شرک اکبر ہے یا نہیں ہے؟ ہے شرک اکبر. کیوں؟ کیونکہ ٹھیک ہے دوسری عبادتیں اس نے اللہ کے لیے کی, لیکن اس عبادت کو اس نے کس کے لیے کیا؟ غیر اللہ کے لیے. بعض علماء نے یہ تعریف بیان کی ہے شرک اکبر کی کہ اللہ کے سوا غیر اللہ کو پکارنا. اللہ کے سوا غیر اللہ کو پکارنا یہ شرک اکبر ہے. اس کی مثال کوئی بھی مثال ہے. سجدہ انسان اللہ کو نہیں, کسی قبر والے کو یا کسی بابا یا کسی کی مزار پر سجدہ کرتا ہے, تو کیا ہے یہ؟ شرک اکبر کی مثال ہے. شرک اکبر بڑا شرک ہے. یا انسان اللہ سے بھی مانگتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ جاتا ہے حج کرنے کے لیے, حج کرنے کے لیے حالانکہ مکہ جانا پڑتا ہے, لیکن وہاں جاتا ہے تو وہاں سے, بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ جب تک مدینہ نہیں جائے حج نہیں ہوگا, غلط بات ہے. مدینے کا حج سے کوئی تعلق نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہاں ایک انسان جب حج کرنے, حج کا تعلق مکہ, منا, مزدلفہ, عرفات, چار مقامات سے, چار جگہیں ہیں, مکہ, منا, مزدلفہ, عرفات. اب جب وہاں گئے ہیں تو مدینہ کی زیارت بھی ہے, مسجد نبوی ہے, مسجد نبوی کی زیارت اور وہاں نماز پڑھنا, ٹھیک ہے, ثواب کا کام ہے, زیادہ اجر ملتا ہے, تو انسان وہاں جائے. وہاں جا کر
प्यारे नबी सल्लम की कब्र के पास खड़ा होकर उस रसम से मांगता है, ऐ अल्लाह के रसूल मुझे औलाद दीजिए, अल्लाह के रसूल मेरी परेशानियाँ दूर कीजिए। ये शिर्क है या नहीं है? है। पैदा या छिन्ना, बड़ा या छोटा? बड़ा शिर्क। क्यों? क्योंकि ये दुआ है, दुआ वो गैरुल्लाह से रसूलुल्लाह से कर रहा है, रसूलुल्लाह से मांग रहा है, जबकि नबी अलैहिस्सलाम की दावत क्या है? एक अल्लाह से मांगो। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की बैसत का मकसद यही है कि सारी इबादतें जितनी आप करते हैं किसके लिए? कल मैंने कहा ना तौहीद उलूहियत में बंदा अपने सारे काम एक अल्लाह के लिए करें, सारे काम जितने वो काम करता है एक अल्लाह के लिए करें। तो ये क्या है? तौहीद उलूहियत है। अब बंदा दुआ गैरुल्लाह से कर रहा है, रसूलुल्लाह सल्लम से मांग रहा है, रसूलुल्लाह सल्लम इसीलिए आए कि ये दुआएं, तो ये शिर्क अकबर है। और भी, बकरा जानवर ले जाता है, ज़बह करता है किसी कब्र के पास, शिर्क अकबर है। चलिए, इसका नुकसान क्या है? शेख ने बयान फरमाया, यूजिबु हुबूत अल अमल, इसका सबसे बड़ा नुकसान शिर्क अकबर का, अमल जाया हो जाता है इंसान का। अल्लाह अकबर। अभी हमने मगरिब पढ़ी शाही नमाज, रमजान के रोजे इंशाल्लाह रखेंगे, मस्जिद के लिए चंदा देते हैं, निकी का काम करते हैं, खाना खिलाते हैं, सदका खैरात करते हैं, हज करते हैं, उमरा करते हैं, मेहनत करते हैं, आमाल। शिर्क के अकबर अगर होगा तो इंसान के आमाल बर्बाद हो जाएंगे, किसी अमल का दर्रा बराबर सवाब अल्लाह के यहाँ नहीं मिलेगा। सबसे बड़ा नुकसान। दूसरा बड़ा नुकसान, इंसान अगर इस शिर्क के अकबर पर मर जाए तो खुलूदुन फिन्नार वल इयादु बिल्लाह, हमेशा जहन्नम में जलेगा। अल्लाह अकबर। शिर्क अकबर का दूसरा बड़ा नुकसान। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, दो दलील शेख ने दी, सूरह अनआम आयत नंबर 88, वलौ अशरकु लहबत अनहुम मा कानू यअमलून। गौर तलब आयत है। अल्लाह अकबर। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अगर ये लोग शिर्क करेंगे तो इनके सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे। कौन है ये लोग? इस आयत में किसके बारे में बता रहे हैं? आम पब्लिक। इस आयत से पहले वाली आयत, क्योंकि जमीर का मरजा होता है, अब जमीर यरजा इला अकरब मस्कूर कायदा है, तो इससे पहले क्या चीज मस्कूर है? अगर आप सूरह अनाम उठाएंगे, आयत नंबर 88 ये है, 87 कौन सी आयत है, 86 कौन सी आयत है, आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि ये किसके बारे में बताया जा रहा। आप ताज्जुब करेंगे मेरे प्यारे शागिर्दो तलबा, ये आयत में अल्लाह, इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला जिनके बारे में बयान फरमाया, कोई मामूली लोग नहीं है, अल्लाह के पैगंबर हैं जी। इससे पहले वाली आयत, हाफिज साहब क्या है आयत वो पढ़े, और उससे पहले भी है ना जिक्र पैगंबरों का, कई पैगंबरों का जिक्र, नाम नाम लिया अल्लाह तबारक व तआला ने, कुरान नाम लिया जी। वह तिलका हुज्जतुना से शुरू हो रही आयत, सुभान अल्लाह। जरा एक मरतबा आयत पढ़े खड़े होकर, अल्लाह जज़ाए खैर दे आपको। वह तिलका हुज्जतुना आतैनाहा, उसके बाद भी आयत जी, उसके बाद भी पैगंबर का जिक्र। मैंने कल एक बात बताई थी, इंसान का इल्म को नुक्स है, तकदीर की एक बात में मैंने बताया, अल्लाह का इल्म अजली है, उसमें किसी किस्म का नुक्स नहीं पाया जाता। हम भूल सकते हैं अल्लाह नहीं बोलता, हम भूल सकते हैं अल्लाह नहीं बोलता। कोई ये ना समझे मैं गुनाह करूं अल्लाह नहीं, अल्लाह से डरना। चलिए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आयतों में जिक्र किया है, नाम पैगंबरों का नाम लिया है, और कहा है कि अगर ये लोग भी बफर्दे मुहाल, अगर क्या अगर इन लोगों से, इन पैगंबरों से भी शिर्क हो जाए, लहबितु अनहुम मा कानू यअमलून, तो अल्लाह तबारक व तआला इनके आमाल भी बर्बाद कर देंगे। आयत सुना रहे हैं शेख, सुन। وتلك حجة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه। एक सेकंड, आप पैगंबरों के नाम सुनते जाएं, आयत का तर्जमा तो समझ में नहीं आ रहा है ना, नाम तो समझ में आते हैं ना, इब्राहिम जी। दरफा दरजात मन नशा इन रब्बका हकीम अलीम वहबना लहु इसहाक व याकूब कुल्लन हदैना व नूहन हदैना मिन क़ब्ल व मिन ذريته داوود و سليمان و أيوب و يوسف و موسى و هارون و كذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. جزاك الله. 18 پیغمبروں کا نام ہے اللہ تعالیٰ کا، یہ شرک کا نقصان ہے، اللہ مجھے اور آپ کو اس سے بچائے، آمین. اس کے بعد خلود فی النار، ہمیشہ کے لیے دوزخ کی آگ. قرآن کی آیت سورہ توبہ آیت نمبر 17، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر اولئک حبطت اعمالہم وفی النار ہم خالدون. آیت میں آخر میں اللہ نے فرمایا مشرکین کے بارے میں شرک اکبر، وفی النار ہم خالدون، جہنم میں آگ میں ہمیشہ یہ لوگ رہیں گے. یہ شرک کا نقصان ہے. انسان عمل کرتا ہے لیکن اس کے عمل کو قبول نہیں کیا جاتا ہے، رد کر دیا جاتا ہے، ضائع ہو جاتا ہے عمل، تو یہ شرک ہے. اور آگے شیخ کہتے ہیں کہ اگر اسی شرک پر انسان کی موت واقع ہو جائے، اللہ محفوظ رکھے ہم سب کو، آمین، اگر اسی شرک پر موت واقع ہو جائے تو کبھی کوئی گناہ اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ بخشتا نہیں ہے اور جنت اس پر حرام ہے. گناہ نہیں بخشے جاتے ہیں، گناہ نہیں بخشے جاتے ہیں شرک اکبر پر اگر موت ہو جائے، اور جنت حرام ہو جاتی ہے. کیا مطلب حرام؟ مطلب جنت میں وہ داخل نہیں ہوگا. اس کی دلیل اللہ تعالیٰ نے وہ مشہور آیت، اہل حدیثوں کو یہ آیت اچھا یاد ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ شرک کرنے والے کو نہیں بخشتا، اس کے علاوہ جو گناہ چاہے بخشتے. اب ہماری توحید اتنی مضبوط ہو گئی، اتنی مضبوط ہو گئی، اللہ معاف فرمائے، بھائی شرک نہیں کر رہے، مڈر، سود، چوری، زنا. اللہ کیا بولا قرآن میں؟ کیا بولا اللہ؟ ان اللہ، آیت کا ترجمے کے ساتھ آیت یاد ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، شرک معاف نہیں کرتا کہتے اللہ، معلوم پھر آپ شرک کر رہے ہیں. ارے آپ سود کھاتے نا، معاف کرتا جی سود. اچھا ان کو کیا کرنا؟ وہ آیت سنانا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا. یہ بھی آیت ہے نا مولوی صاحب، بھائی صاحب یہ بھی تو آیت ہے. ہاں وہ بھی ہے آیت، تو آپ اس آیت پہ عمل کرو، میں اس آیت پہ عمل کرتا، دونوں آیتوں پر عمل کرنا. بخش جاتے سارے گناہ؟ نہیں بخشے جاتے. اللہ سے ڈرنا ہے نا، شرک نہیں بخشا جاتا. اعلان لمن یشاء میں اپنے آپ کو داخل کر دیے، اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کرے گا، جو چاہے کرو، جو چاہے کرو، سب کرو، شرک نکو کرو. کہاں ہے یہ؟ میں نے کل بتایا نا، عبداللہ بننا ہے نا بھائی، عبد الجبار، اور ایک کوئی مثال دوں، عبد الرحمن، عبد الجبار. عبد الرحمن کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی عبادت کے ساتھ شرک بھی کر رہے ہیں. عبد الجبار صاحب شرک بھی نہیں کر رہے، عبادت بھی نہیں کر رہے. عبداللہ بھائی کیا کر رہے ہیں؟ شرک نہیں کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں اللہ کی، اللہ کی بندگی میں زندگی گزر رہی ہے، اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی صرف ہو رہی ہے. تو عبداللہ بننا ہے یا نہیں بننا ہے؟ بننا ہے. اور بہنیں سن رہی ہیں وہ بولیں گے خالی عبداللہ کی مثالیں دے رہے ہیں. عائشہ بننا ہے انشاءاللہ بہنوں کو. عائشہ کون ہے یہ؟ عائشہ وہ ہے جو اللہ کی عبادت کرتی ہے اور اس کے ساتھ شرک نہیں کرتی. شرک سے دور ہے عائشہ اور اس کی زندگی میں اللہ کی عبادتیں ہیں، جبکہ فاطمہ زینب کے مسئلے کچھ اور ہیں. فاطمہ شرک کرتی ہے اللہ کی عبادت کے ساتھ، اور زینب کیا کرتی ہے؟ شرک نہیں کرتی ہے، عبادت بھی نہیں کرتی ہے. لیکن بہنوں کو عائشہ بننا ہے کہ عبادت کرنا، شرک نہیں کرنا. چلیے اللہ تعالی ہم کو توفیق دے، آمین. چلیے یہ شرک اکبر ہے، اور اس کے بعد ہے شرک اصغر، چھوٹا شرک. چھوٹا شرک کیا ہے؟ چھوٹا شرک وہ شرک، اچھا ایک سیکنڈ، شرک اکبر کرنے سے انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. شرک اکبر سے اس کا ایک نقصان یہ ہے کہ انسان اسلام سے باہر ہو جاتا ہے. یہاں ایک مسئلے کی طرف اشارہ کرتے ہیں، مسئلہ پورا نہیں بتانا ہے، وقت ہمارے پاس محدود ہے. ایک آدمی کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ شرک اکبر کر رہا ہے، پڑوس میں ہے، ٹھیک ہے، اور وہ جاتا ہے مزاروں پر سجدے کرتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ شرک اکبر کر رہا ہے، صحیح ہے یا غلط ہے؟ صحیح ہے. شرک نے تو کیا کر رہا ہے؟ توحید کا کام کر رہا ہے، شرک کر رہا ہے، صحیح ہے. اچھا اگر میں یہ کہوں کہ یہ میرا پڑوسی مشرک ہے، صحیح ہے؟ سوچ کے بولنا، بغیر علم کے نہیں بولنا، یہاں علم حاصل کرنے بیٹھا، نہیں معلوم، علماء سے پوچھ لیں گے. بولنا مشرک بولنا
और ये बोलना कि ये शिर्क का काम कर रहा है, फर्क है। ये एक मसला है बहुत अहम। शिर्क का काम कर रहा है नो डाउट, मुशरिक नहीं बोल सकते उसको। क्यों? इसलिए कि मुशरिक बोलना उस पर हुक्म लगाना है और उसके लिए अहले इल्म ने शर्तें रखी हैं, उसूल और जवाबित रखे हैं। ऐसे किसी को इस्लाम से नहीं निकाल सकते बाहर। यह मुशरिक है, फातिमा मुशरिका है, जैनब मुशरिका औरत है, अब्दुल्ला मुशरिक है, फारूक मुशरिक है, नहीं बोल सकते हैं आप। या बिदअती है, बिदअत का काम कर रहा है सही है, शिर्क का काम कर रहा है सही है, मुशरिक है, फतवा लगाया आपने, हुक्म लगाया। मुशरिक बोलना गोया कि आपने उसको इस्लामी हदूद से बाहर कर दिया। यह काम आपका मेरा नहीं है, उलमा है ना। पसला प्रॉब्लम क्या, अवाम हमारी उलमा का काम करना चाहती है। आप अपना काम कीजिए ना भाई, उलमा अपना काम कर रहे हैं, अहले इल्म को उनका काम, फतवा देना हुक्म लगाना किसी पर अहले इल्म का काम है ये। आप हम अवाम हैं, स्टूडेंट्स हैं, हम इल्म हासिल करें, इल्म हासिल करें, इल्म हासिल करें। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करें कि अल्लाह हमको खूब इल्म दे। रब्बी जिदनी इल्मा, प्यारे नबी सुन की दुआ है। फतवे उलमा के काम है, उनके हवाले, किबार उलमा है, उलमा इकराम है, उनको मालूम है कौन मुशरिक है, कौन मुसलमान है, किसके पीछे नमाज होती है, किसके पीछे नहीं होती, उलमा का काम है, अहले इल्म है ना मौजूद। चलिए, शिर्क असगर किताब और सुन्नत में, दूसरा कुरान और हदीस में जिस अमल को शिर्क कहा गया, कुरान और हदीस में जिस अमल को शिर्क कहा गया और वो इंसान को इस्लाम से खारिज नहीं करता है और वो शिर्क अकबर में से नहीं है। ये तारीफ शेख ने बयान किया, शिर्क असगर छोटा शिर्क, वो अमल, या ये कहें कि कुछ अकवाल कुछ आमाल को इस्लाम ने शिर्क कहा है जो अकबर के जिन्स में नहीं है, अकबर की टाइप में नहीं है, इसको कहते हैं शिर्क असगर। जैसे मिसाल इसकी, आमाल में रियाकारी, रियाकारी मालूम है ना, दिखाने के लिए कोई अमल करना, इसको हदीस में शिर्क कहा गया। दलील, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने, मुस्लिम अहमद तबरानी और बैहक़ी की रिवायत है महमूद बिन लबीद अल अंसारी रदी अल्लाह तआला की जईद सनद से, जिसमें नबी अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया है अख़वफ़ु मा अख़ाफ़ अलैकुम शिर्क असगर। हदीस में नस मौजूद, मैं सबसे ज़्यादा तुम पर डरता हूँ शिर्क असगर से, शिर्क असगर से। सहाबा ने फरमाया फसूल अनहु, नबी सबसे सवाल किया गया क्या है शिर्क असगर, आपने फरमाया अर्रिया, क्या है, रियाकारी, रियाकारी। इस हदीस को जैसा कि मैंने कहा इमाम अहमद ने और इमाम तबरानी इमाम बैहक़ी ने रिवायत किया है। चलिए, इसी तरीके से ये रियाकारी क्या है, अमल है, अमल है या कौल है, कौल। तो कौल में भी शिर्क असगर होता है, अमल में भी होता है। ये अमल में शिर्क असगर है कि रियाकारी, आप अपना अमल खालिस अल्लाह के लिए नहीं कर रहे हैं, ठीक है, शिर्क असगर। ये तो नस मौजूद है। इसी अकवाल में भी शिर्क असगर होता है, कुछ बातें ऐसी होती हैं जिसको शरीयत ने शिर्क कहा है, जैसे ज़बान से गैरुल्लाह की कसम खाना। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुस्लिम अहमद की हदीस है, उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु हैं, मन हलफ बिशैइन दून अल्लाह फ़क़द अशरका, जिसने अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की कसम खाई है, अब्बा की कसम, पैसों की कसम, जान की कसम, आई स्वेर वे स्वेर वे स्वेर बोलते रहते ना, यहाँ हाथ लगा लेके, ये तो ये फ़क़द अशरका, नबी सल्लम ने फरमाया उसने शिर्क किया। ये कौन सा शिर्क है, शिर्क असगर। इसी तरीके से कुछ और अल्फाज भी बोलते हैं लोग, लेकिन लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि वो शिर्किया अल्फाज है, शिर्किया असगर है। जैसे ये कहना अल्लाह और आप जो चाहें, ऐड पढ़े, कंपनी गए, सीवी पेश किए, इंटरव्यू फेस किए, सीवी फॉरवर्ड किए, इंटरव्यू फेस किए, जी उसका साहब नौकरी पक्की समझो, पूछ रहे हैं साहब, हाँ देखेंगे गौर करेंगे, आप कल आइए या कल हम आपको मेल कर देंगे। अब जाते जाते साहब अगर अल्लाह, हाँ अल्लाह चाहे और चाहे बोले तो शिर्क होता, या हालत क्या है हमारी, आप चाहे तो ये रोज़ी मेरी पक्की, जॉब पक्की। मैंने कल एक जुमला कहा था ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाम को, लोगों को, सहाबा को अल्लाह से जोड़ा, इसकी सख्त ज़रूरत है आज, ताल्लुक बिल्ला, सिलतुक बिल्ला, आपका ताल्लुक अल्लाह से कैसा है भाई, मैं और आप अपने अंदर झांकें, जाकर रात में सोने से पहले सोचें अल्लाह से मेरा ताल्लुक कैसे है। बातें बहुत हैं, बातें फतवे बहुत हैं, ताल्लुक
تعلق باللہ کیسا ہے, صلہ اللہ کے ساتھ میرا صلہ, کیا اس کو میں یاد کرتا ہوں, کیا میں اس کے ڈر سے روتا ہوں, اس کی محبت ہے ہر چیز پر غالب میرے دل میں, اس کی عبادت اور بندگی ہے میری زندگی میں, اس پر کامل یقین توکل ہے جو ہونا چاہیے مطلوب ہے. ہر انسان اپنے اندر جھانکے, باتوں سے کام نہیں بنتے میرے بھائی, اللہ سے تعلق ہمارا مضبوط ہونا چاہیے. ارے آپ جاب دے دیں, آپ کے ہاتھ میں ہے میری نوکری میری زندگی, کیسے کیسے الفاظ, زندگی ختم ہو جائے گی, میں بھوکا مر جاؤں گا, اللہ کچھ. تو انسان اگر جو زبان سے یہ کہے بھائی اللہ اور آپ چاہیں مینیجر صاحب تو نوکری پکی, اللہ اور آپ بولنا شرک ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اور کہا اس نے ملایا, ما شاء اللہ وشید, حدیث سنیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو داؤد کی حدیث ہے صحیح سند سے, راوی کا نام ہے حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں رسول اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تقولوا ما شاء اللہ وشاء فلان ولكن قولوا ما شاء اللہ ثم شاء فلان. کیا حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے مت کہو کہ اللہ چاہے اور فلاں چاہے, بلکہ ایسے کہو اللہ چاہے پھر فلاں چاہے. پھر کا رائے یاد رکھنا. کیوں؟ سنیے مثال, میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال, مسجد صفہ ہے, اگر میں یہ کہوں عبداللہ اور عبد الرحمن آئے مسجد میں, کیا سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ ایک ساتھ آئے نا, یہی نکالنا ہے ساتھ, لیکن مسجدوں سے بھی نہیں نکلا. بات علماء کا فتویٰ ہے, سعودی عرب کا ایک فتویٰ سناؤ کہ لا الہ الا محمد رسول اللہ مسجدوں میں لکھا ہوا رہتا نا, تو علماء نے فتویٰ دیا ہے, سعودی عرب لجنہ دائمہ کا فتویٰ ہے کہ محمد رسول اللہ نہیں ہونا چاہیے, اللہ محمد ایسا ہوتا ہے نا مسجد گھروں میں, اللہ محمد ساتھ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا, اس آیت سے استدلال کیا علماء نے وہاں, اور فتویٰ دیا ہے کہ اس کو مٹانا چاہیے صرف اللہ. چلیے محمد کیا عبداللہ اور عبد الرحمن آئے تو مل کر آئے نا. چلیے میں ایک دوسرا جملہ کہتا ہوں, عبداللہ آئے پھر عبد الرحمن آئے, اب ایک ساتھ آئے, یہی حدیث کا مطلب ہے. اللہ چاہے اور فلاں چاہے, جیسے بولے اللہ چاہے اور آپ چاہے تو میری بچی کی شادی پکی ہے انشاءاللہ, بیٹی دیے بتائے وہ دیتا ہوں یہ دیتا ہوں فلاں فلاں جو ویزا ہے اپنے حد تک, آمنا صدقنا کہتے ہیں میں دیتا ہوں آپ لے لو ختم, اپنے بیچ میں کچھ گھر کی باتیں گھر میں رہیں گے انشاءاللہ, اللہ رحم فرمائے, ہاں میں دے دیتا ہوں آپ لے لو, بچہ اپنا ہے بچی آپ کی, ٹھیک ہے تو اپنے بیچ میں, تو اگر اللہ چاہے آپ چاہے اللہ اور آپ چاہے تو یہ رشتہ میں پکا سمجھ رہا ہوں, ہاں پکا پکا, اللہ چاہے اور آپ چاہے یہ غلط ہے شرک اصغر میں, اللہ چاہے پھر آپ چاہے, ثم ثم رسول اللہ ایسے کہو اللہ چاہے پھر فلاں چاہے, کیونکہ پہلے مشیت الہی ہے نا, وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین, اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے, تم جو چاہتے ہو وہ نہیں ہوتا ہے. چلیے چلیے, یہ جو شرک اصغر ہے یہ انسان کو اسلام سے باہر نہیں کرتا ہے. پھر نقصان کیا ہے اس کا؟ یہ کمال توحید کے منافی ہے, انسان کی توحید مکمل نہیں ہے اس قسم کے الفاظ بولنے سے یا اس قسم کے اعمال ریاکاری وغیرہ کرنے سے, جھوٹی قسم کھانا وغیرہ, اس سے جو ہے کیا ہوتا ہے شرک, اس سے توحید میں خلل واقع ہوتا ہے. تعویذ استعمال کرنا, تعویذ لٹکانا کون سے قسم میں سے ہے؟ بغیر علم کے بات ہی نہیں ہونا مسجد میں, سنے شیخ سے تو بولنا, اختلاف ہے کہتے ہیں, اختلاف کس میں نہیں ہے, اختلاف ہی باتیں نہیں مت کرو بھائی, اس میں تفصیل ہے ایسے بولیے, اس میں تفصیل ہے. اگر تعویذ لٹکانے والا گلے میں یہ سمجھ رہا ہے کہ اللہ ہی شفا دیتا ہے, اللہ ہی پریشانیاں دور کرتا ہے, اور اس نے گلے میں لٹکایا ہے تعویذ, تو یہ شرک چننا کون سا اصغر چھوٹا. اگر وہ یہ سمجھتا ہے اعتقاد کہ اللہ نہیں اسی تعویذ سے میری مصیبتیں پریشانیاں دور ہوں گی, بڑا شرک ہے یہ, تو کیونکہ ڈیپینڈ ہے عقیدے پر, انما الاعمال بالنیات, اس کی نیت اگر یہ ہے. اچھا ایک چھوٹے فائدے کی بات, اگر کوئی بولے بھائی آپ پیناڈول کھاتے نا, ایک فائدے کی بات, ہاں اگر کوئی بولے بھائی آپ پیناڈول کھاتے وہ شرک نہیں ہے اصغر, پیناڈول اچھا وہاں چلتا ہے, کون سا کروسن ہے نہیں کروسن, پیناڈول مثال
क्रोसिन खाते आप बुखार के वास्ते, शिर्क नहीं है वो, फिर अल्लाह पे भरोसा कीजिए आप। क्या जवाब? उलमा ने इसका जबरदस्त जवाब दिया है। अल्लाह तबारक, इसका जवाब, अल्लाह तबारक ताला ने बास चीजों को असबाब बनाया है शिफा की। दुनिया में अल्लाह ने कुछ चीजें ऐसी रखी हैं जो शिफा के लिए असबाब हैं। अच्छा, कैसे मालूम होगा ये पॉइंट कि ये चीजें जो हैं इससे शिफा होती है? इल्म या तजुर्बे से? नहीं नहीं, सुनिए पॉइंट, एक मिनट। इल्म या तजुर्बे से? शहद में शिफा है या नहीं है? है। कैसा मालूम? इल्म से, कुरान में है जिक्र, हदीस में भी है। कलौंजी मालूम, प्यास की, क्या बोलते हो, प्यास के बीज बोलते हो उसको, कलौंजी बोलते हैं ना, वो काली काली, वहाँ रोटियों में भी डालते हैं, वहाँ यहाँ खाते नहीं, खाते नहीं मालूम। तो बहरहाल वो शिफा है, कैसे मालूम? इल्म से, हदीस से। चलिए, इल्म या असबाब, इल्म या तजर्बा, अफ़ोन, इल्म या तजर्बे से मालूम होता है कि ये चीज इससे शिफा होती है। इल्म यानी कुरान या हदीस, तजर्बा गोली क्रोसिन, तजर्बे से मालूम है। बुखार आया, डॉक्टर क्या करते? तजर्बे करते, मालूम है वो, उनको जो पढ़ाया जाता है मेडिकल सब बात। अब देखिए, कुछ पुरानी गोलियां हैं, कुछ नई नई गोलियां हैं, नई गोलियां आ रही हैं, नहीं नई मेडिसिन, तजुर्बा होता है भाई, इससे फायदा हुआ है लोग, चलो मार्केट में डालो इसको। अब हमारे लोग शहद छोड़ दिए, कलौंजी छोड़ दिए, क्रोसिन के पीछे भाग रहे हैं, या और जो जो नाम है, फेविडाल फलाना डाली, इस पीछे भाग रहे हैं। शहद रोजाना इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह डॉक्टरों के पास जाने की जरूरत है। सर डॉक्टर तो नहीं है ना कोई, बोलेंगे तब भी जाएंगे लोग, मैं बोल दूंगा तो शहद इस्तेमाल करेंगे, क्या लोगों नहीं करेंगे बरा। तो तजर्बा, दूसरी चीज, तजर्बे से मालूम होता है कि इसमें शिफा अल्लाह ने रखी है। जैसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट तजुर्बे हो रहे हैं, क्रोसिन दवा से पुराना तजुर्बा है कि बुखार जाता है इंसान का। सवाल, तावीज, बात वहां से निकले, क्या इल्म या तजर्बे से साबित है कि अल्लाह ने इसको सबब बनाया है? कुरान और हदीस में कहीं भी नहीं है कि तावीज से शिफा होती है, शहद पर है और दूसरी चीजों पर है, कुलौंची है, हब्बे सौदा जिसको कहते हैं, ठीक है, और बात चीजें जो कुरान और हदीस से साबित है। चलिए, तजर्बे से, डॉक्टरों ने तजुर्बा किया है कि भाई ऐसी खास किस्म की डोरी डाल लो, ऐसा डाल लो, भाग जाता बुखार, तजुर्बा है, चाहिए बड़े बड़े डॉक्टरों से पूछिए, ना इल्म ना तजुर्बा है तो फिर कैसे है? गलत है यह चीज इस्तेमाल करना। चलिए, शिर्क असगर, शिर्क खफी, तीसरी किस्म का शिर्क। शेख ने बयान फरमाया, शिर्क खफी की तारीफ खुद नबी अलैहिस्सलाम की हदीस, इन्होंने उसमें जिक्र की है, अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस मुस्नद इमाम अहमद रहमहुल्लाह में मौजूद है। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अला उखबिरुकुम बिमा हुवा अख़वफ़ु अलैकुम इंदी मिनल मसीहिद दज्जाल। अल्लाहु अकबर। क्या मैं तुमको न बताऊं वो चीज जो मेरे नजदीक मसीहिद दज्जाल से भी ज्यादा खतरनाक है, कि मैं डरता हूं कि तुम उसमें मुलविस हो जाओ, मुबतला हो जाओ, दज्जाल के फितने से भी बढ़कर। सहाबा ने फरमाया, बला या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लम, जरूर, क्यों नहीं, बताइए वो क्या चीज है जो डर रहे हैं आप, दज्जाल के फितने से भी ज्यादा डर है कि आपकी उम्मत उसमें मुबतला होगी। आपने फरमाया, अश्शिर्कुल खफी, छुपा हुआ, खफी है ना, छुपा हुआ, छुपा हुआ शिर्क, छुपा हुआ शिर्क। खुद आपने उसकी तारीफ, डेफिनेशन बयान किया, इसीलिए देखिए उलमा, देखिए नस नुसूस से चलते हैं। शिर्क खफी की मिसाल हदीस में नबी सल्लम ने खुद शिर्कुल खफी, आगे तफसीर है उसकी, वही हदीस कोट कर दी उन्होंने किताब में। शिर्क खफी के आगे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकूम अर्रजुल फयसल्ली, आदमी नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है, आदमी नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है, जैसे आप भी खड़े हुए, हम भी खड़े हुए, लोग खड़े होते हैं, लेकिन एक आदमी क्या करता है नमाज पढ़ने के लिए जब खड़ा होता है, फयुज़य्यिनु सलातहु, अपनी नमाज को खूबसूरत बनाता है। क्या मतलब? खूबसूरत क्यों? नमाज को अच्छी कर रहा है, जरा अच्छे ढंग से नमाज पढ़ रहा है। क्या वजह है? लिमा यरा मिन नज़र रजुली इलैही, इसलिए कि कुछ निगाहें उसको देख रही हैं। पहले ऐसे शुरू हुआ, समझाने के लिए मिसाल, हाँ ऐसे शुरू हुआ, अब मालूम होता ना, इधर से आ रहे, इधर से आ रहे, मालूम होता ना, अंदर उधर से हंसी, मतलब अपनी जबान में किसके लिए, लिमा यरा मिन नज़र रजुल, नज़र रजुल, आदमी की निगाह पड़ी हुई है, अरे नमाज पढ़ रहे हैं, यासर साहब अल्लाह बचाए मुझे, आपको मिसाल दे रहा हूँ अपनी, बोलेंगे अब्दुल्ला, अब्दुल्ला की मिसाल है। तो ऐसे नमाज को खूबसूरत कर रहा है,
या फातिमा जो है नमाज पढ़ने खड़ी हुई घर में, मियाँ नहीं थे नमाज में, नमाज के वक्त मियाँ नहीं थे, दरवाजे के खुलने की आवाज़ है, टाइम भी वही था, मियाँ आने का टाइम था, बेटे के आने का टाइम नहीं था। अब फातिमा जो ऐसा करता था, ऐसे करना चाहिए, मर्द औरत की नमाज में कोई फ़र्क नहीं है, हमारे पास फ़र्क ही फ़र्क है, हर चीज़ में फ़र्क, बाजार में जाने में फ़र्क नहीं है, तुम भी चलो मैं भी चलता हूँ, यहाँ फ़र्क वहाँ फ़र्क है, मैं भी कमाती हूँ तुम भी कमाओ, तुम्हें कमाना खाली खरीद के लाएगा, अजीब बातें लड़कियों की, बोलिए यहाँ फ़र्क, जहाँ फ़र्क नहीं है वहाँ फ़र्क कर दिया जा रहे हैं, मैं भी ऐसी पहनती हूँ, मैं भी वही मोबाइल लेती हूँ जो तुम लिया, मैं भी चलो सीधे सीधे उस उन मुल्कों को देखो जहाँ दोनों साथ साथ जा रहे हैं, साथ साथ जाते जाते बहन इतनी आगे चली गई कि भाई बेचारा जो है अकेला रह गया, दूसरी को देख रहा है, आगे चलेगी बहुत, अल्लाह महफूज रखे इससे, है ना, इशारे हैं। तो वो क्या करती है, नमाज को ज़रा मुजयन करती है, ज़रा और अच्छे तरीके से पढ़ती है, क्यों, इसलिए कि शौहर की निगाह उस पर पड़ी हुई है, अल्लाह महफूज रखे। ये क्या है, शिरक खफी, छुपावा शिरक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नबी अलैहिस्सलाम ने ये बात बयान फरमाई तो सहाबा ने सवाल किया शिरक खफी का, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत की, ये मुस्नद अहमद की हदीस है। शेख इसके बाद कहते हैं ऐसे भी कर सकते हैं कि हम इस शिर्क की किस्मों को दो में तकसीम करें, इन दोनों को एक किस्म और ये एक किस्म। शेख कहते हैं वो यजूज़ु अन युक़सम अश-शिर्कु इला नौईन फ़क़त अकबर वस्ता, अम्मा शिर्कुल खफी फ़इन्नहु यअम्मुहुमा, शिर्क खफी दोनों में भी हो सकता है, शेख कहते हैं दोनों में भी ये चीज़, ऐसा नहीं बल्कि दोनों में भी ये चीज़ हो सकती है, ठीक है, शिर्क अकबर शिर्क असगर। चलिए इसके बाद अदरसुर्रा खामिस, और वो है एहसान, क्या है ये एहसान, एहसान उर्दू में अलग माने में है, अरबी में अलग माने में, ठीक है, एहसान ये दीन के, दीन इस्लाम के मरातिब में से तीसरा अहम मरतबा है। बाद अहले ने, शेख ने किताब में जिक्र नहीं किया उसको, दूसरों ने, शेख ने दूसरी जगह भी जिक्र किया कि मरातिबुद्दीन, दीन के जो मरातिब हैं वो तीन हैं, इस्लाम, ईमान, एहसान, हदीस जिब्रील की दलील के साथ। तो एहसान शेख कहते हैं एहसान, एहसान क्या है, अन तअबुदल्लाह कअन्नक तराहु फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, इस एहसान का एक ही रुकन है, कितना है, क्या है वो एक रुकन, तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो गोया, गोया कि तुम उसको देख रहे हो, अगर ये चीज नहीं हो सकती है तो इतना यकीन जरूर करना कि वो तुमको देख रहा है, ये अच्छी तरीके से याद रखना, ऐसा नहीं, इसकी दलील हदीस है, जिब्रील है, जब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने एक साइल की शक्ल में सवाल किया अखबरनी अनिल एहसान, अखबरनी अलैहिस्सलाम कल था ना इस्लाम ईमान, तीसरा सवाल किया या मोहम्मद अखबरनी अनिल एहसान, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे एहसान के बारे में बताइए, प्यारे नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराह, कअन्नका ये अहम है, तुम अल्लाह की इबादत ऐसी करो गोया के तुम उसको देख रहे हो, फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, अगर तुम उसको नहीं देख रहे हो तो वो तुमको देख रहा है। सूफिया ने कहा हम अल्लाह की इबादत करेंगे हम उसको देखते हुए, सही है, गोया है बहुत है, अल्लाह उनका कीदा अल्लाह हर चीज में है हर जगह है, तो मैं नमाज पढ़ू मेरे सामने अल्लाह है, मैं अल्लाह को देखकर नमाज पढ़ रहा हूं। उसने कहा हमने कहा नहीं, अल्लाह हर जगह मौजूद नहीं है, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है, उसका इल्म कायनात को घेरे हुए है, अल्लाह ने फरमाया वा अन्नल्लाह कद अहाता बिकुल्ली शयइन इल्मा, अल्लाह ने कायनात की हर चीज को इल्म से घेरा है, हर चीज को अल्लाह देखता है जानता है, लेकिन है कहाँ अल्लाह, यही सहाबा का मनहज था, यही साहब इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह जो सहाबा के शागिर्द थे कहते हैं हमारा और हमारे असातज़ा शुयूख सहाबा इकराम का यही अकीदा था कि अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर मुस्तवी है। कुरान मजीद की वो आयत, इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया वा हुवा मअकुम अइनमा कुंतुम, अल्लाह तुम्हारे साथ है जहां जहां तुम हो, यह आयत सहाबा को मालूम थी या नहीं थी, आज तुम पैदा हुए हो इस आयत की तावील कर रहे हो और कह रहे हो कि नहीं अल्लाह ने खुद कहा है अल्लाह हमारे साथ है, तो अल्लाह की जात हमारे साथ है, तुम मतलब ले रहे हो, ये मनहज गलत है, ये फहम गलत है, सहाबा का फहम लेना जरूरी है, सहाबा का मनहज लेना जरूरी है,
कुरान और हदीस के समझने के लिए। वहुवा माकुम का मतलब ज़ात नहीं है, अल्लाह अपने इल्म और कुदरत के साथ इंसान के साथ है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने बड़ी प्यारी मिसाल दी है, कहा कि इसके मिसाल तुम ऐसे समझो, चांद को देखो, कहा कि चांद कहाँ है, जल्दी बोलिए, आसमान में, कितने, एक। आप बाहर जाओ, यहाँ हैदराबाद में बाहर जाइए, आप देखिए चांद है, आप जाते रहिए, जाते रहिए, गाड़ी लीजिए, निकलिए बेंगलुरु रोड पर, नेशनल हाईवे 7 निकलिए, फ़ोन कीजिए बेंगलुरु में अपने दोस्त से, बोलिए भाई चांद है क्या वहाँ, हाँ हमारे पास भी चांद है, अरे हमारे साथ भी चांद है, आपके साथ भी चांद है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं, एक चांद आसमान में रहकर अपनी रोशनी के साथ इंसानों के साथ हो सकता है, अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर मुस्तवी अपने इल्म और कुदरत के साथ बंदों के, अपने इल्म और कुदरत के जरिए बंदों के साथ नहीं हो सकता है, हो सकता है। चलिए, इन्नी माकुमा अस्मउ व अरा वगैरह बहुत सारी इसकी दलीलें हैं। तो ये एहसान है गोया कि हम अल्लाह को देख रहे हैं। तो जब ये चीज़ एहसान हमारी इबादत में पैदा होगा, खुशू और खुदू आएगा, दिमाग भटकेगा नहीं, वसवसे नहीं आएंगे। एहसान इबादतों में होना बहुत ज़रूरी है। हम इबादत करें, नमाज आप पढ़ें, तो आप कैसे पढ़ें, तअब्बुदल्लाह कअन्नक तरा, गोया कि आप अल्लाह को देख रहे हैं। तो जब ये होगी चीज़ हमारे दिमाग में, एहसान होगी इबादत में, तो खुशू और खुदू आएगा नमाज में, अच्छी तरीके से नमाज पढ़ी जाएगी, अल्लाह के लिए खालिस, अपने दिलजोई के साथ, ठीक है, दिलजोई के साथ इंसान जो है अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करेगा। अगर ये चीज़ नहीं हो सकती है, तो इतना यकीन करना ज़रूरी है कि अल्लाह हमको देख रहा है। इसी के साथ मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने, शेख बिन बाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने अकीदे का सिलसिला ख़त्म किया है। उसके बाद अगला जो है दर्स नंबर 37, वह है फ़िक्ह। यहाँ तक अकीदा हुआ, क्या क्या पढ़े अकीदे में, या शुरू से अब तक क्या क्या पढ़े। पहले शेख ने क्या किया, कुछ सूरह फातिहा के साथ सूरह ज़िलज़ाल से लेकर सूरह नास तक इन सूरतों का सही तलफ़ुज़ के साथ याद रखना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। क्यों भाई, इसलिए कि सूरह फातिहा नमाज में पढ़ी जाती है, रुकन है, और उसके अलावा छोटी छोटी सूरह पढ़नी है, याद रखना है, पहला सबक था। दूसरा शेख ने क्या जिक्र किया, इस्लाम के अरकान, इस्लाम और उसके अरकान, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह की वजाहत, उसके अरकान, उसके शुरू जिक्र किए। नंबर 3, ईमान के अरकान, इस्लाम के बाद ईमान भी है, ईमान ज़रूरी, ईमान के अरकान 6, और उसकी वजाहत मुख्तसर कल की गई है। उसके बाद शेख ने क्या किया, तौहीद और उसकी किस्मों को बयान किया है, तौहीद और उसकी किस्में, और शिर्क और उसकी किस्में, जो कि ज़रूरी है, इसलिए कि हमको पैदा किया गया तौहीद के लिए, शिर्क से अपने आप को दूर रखने के लिए। और अम्बिया की बेसत का मकसद भी यही है कि हम अल्लाह की इबादत करें, तौहीद खालिस, और शिर्क से अपने आप को बचाएं। तो इन्होंने शिर्क और तौहीद की किस्मों को बयान किया, ताकि तालिबे इल्म को वाजे हो जाए कि भाई ये किस्म की तौहीद है और ये किस्म का शिर्क है, तो तौहीद के मुताबिक ज़िंदगी उसकी गुजरे, और शिर्क से अपने आप को वो हर किस्म के शिर्क से, चाहे वो अकबर हो या असगर हो या खफी हो, अपने आप को बचाए। उसके बाद एहसान को जिक्र किया, क्योंकि इबादत में एहसान ये दीन के मरातिब में से एक अहम तरीन मरतबा है, हदीस जिब्रील इसकी दलील है। इतनी बुनियादी चीज़ें एक मुसलमान के लिए याद रखना ज़रूरी है, आपको याद होगी ना इंशाल्लाह आज। अब आइए नेक्स्ट स्टेप, फ़िक्ह, दर्स नंबर 6। फ़िक्ह किसको कहते हैं, अरबी ज़बान में फ़िक्ह कहते हैं समझना। कुरान मजीद की आयत, अरबी लगत में कुरान मजीद में एक आयत है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने शुएब अलैहिस्सलाम के बारे में बयान फरमाया, उनकी कौम ने कहा मा नफ़क़हु कसीरन मिम्मा तक़ूल, मा नफ़क़हु कसीरन मिम्मा तक़ूल, ए शुएब अलैहिस्सलाम आप जो ज़्यादा दीन की तौहीद की बातें करते हैं हम नहीं समझते हैं। मा नफ़क़हु, नफ़क़हु मतलब फ़िक्ह से निकला हुआ, तो फ़िक्ह कहते हैं समझने को, ये लुग़वी माना है। शरई इस्तिलाही माना फ़िक्ह का क्या है, दलायल की रोशनी में, दलायल, दलायल क्या है, किताब, सुन्नत, इजमा, कयास, दलायल, किताब व सुन्नत की रोशनी में दीन की तफसीली बातों को समझना फ़िक्ह है, या शॉर्टकट समझे दीन समझना फ़िक्ह है। और जिसको फ़िक्ह हो
अल्लाह ताला जिसको फिक्र दे दे तो इसका मतलब अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए खैर का इरादा किया है। हदीस शरीफ मशहूर, नबी सलाम ने फरमाया मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अलद्दीन नहीं फिद्दीन। अल्लाह ताला जिस बंदे से भलाई का इरादा कर ले उसको दीन की समझ बूझ अता करता है, वो दीन समझता है, जिसकी आज अशद ज़रूरत है हम लोगों को कि हम अपने उलमाए कराम का एहतराम करते हुए उनसे दीन समझें। समझो पहले मसलों को भाई, सुन लिए खाली, क्या सुन लिए? इबादत के कबूल होने की दो शर्तें हैं, पहली शर्त खालिस अल्लाह के लिए होना चाहिए, दूसरी शर्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर सल्लू कमा रही तुम्हें उसली, जैसे नमाज वैसे पढ़ो जैसे तुमने मुझको नमाज पढ़ते हुए देखा, खत्म। उस उन्हें यहां नहीं यहां पता कैसे होती नमाज, जहन्नम में जाता उन्हें। आप ये समझे यहां नहीं बन रहा, यहां बन रहा जहन्नम में जाता, ये आप समझे सही है? समझिए मसले है भाई, दीन का फिक्र बहुत जरूरी है। फिक्र फिक्र अल्लाह तबारक व तआला जिसके लिए इरादा कर ले खैर का उसको समझ देता है। आप दुआ कीजिए, खास दुआ कीजिए अल्लाह को दीन की समझ दे, अल्लाह दीन समझाए भाई। दीन समझना बहुत जरूरी है, नुसूस को समझना बहुत जरूरी है, फहमुस सहाबा मनहजे सहाबा का जानना बहुत जरूरी है। इसमें सबसे पहले शेख ने जो है नमाज को जिक्र किया है, क्योंकि नमाज एक इबादत है जो पंच वक्त इबादत है, और उसमें सबसे पहले शेख ने नमाज की शर्तों को जिक्र किया है। मैंने कल कहा था शर्त किसको कहते हैं, मा यल्ज़म मिन वुजूदिहिल वुजूद व मिन अदमिहिल अदम। शर्त वो चीज है कि जिसके पाए जाने से वो चीज पाई जाएगी और जिसके नहीं होने से वो चीज नहीं होगी। अब नमाज की नौ शर्तें हैं, इसका मतलब ये नौ शर्तें हैं तो नमाज है, ये नौ शर्तें नहीं है तो नमाज नहीं। तहारत नमाज की शर्त है, तहारत है तो नमाज है, तहारत नहीं है तो नमाज नहीं है। इसमें पहली शर्त शेख ने बयान किया अल इस्लाम, इस्लाम शर्त है पहली। क्या मतलब? नमाज पढ़ने के लिए मुसलमान होना जरूरी है। आइए मिनिस्टर साहब आइए नमाज, ओ माशाल्लाह अखबार में बाजू ठहरा था मैं, मिनिस्टर साहब ये नहीं समझ अखबार में डाल दिए फोटो डाल दिए, मिनिस्टर साहब के बाजू नमाज पढ़ा मैं, मिनिस्टर साहब के बाजू नमाज पढ़ा वो, इसके लिए नमाज पढ़ा आप किसके लिए पढ़े अल्लाह वाला, ऐसा नहीं। नमाज मुसलमान होना शर्त है। इसकी दलील क्या है? मुज़क्किर में सारी चीज़ें मौजूद है। इसकी दलील वो हदीस है बुखारी की, मुआद इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन की तरफ जब भेजा था तो उनको ये कहा था कि आप जो है अहले किताब के पास जाएंगे। मैंने कहा था कि हाल मदरू का होना ज़रूरी है इंसान को, तो आप उनको बताएं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की दावत दें। अगर वो मान लेते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को तो उनको ये बताइए, अगर वो इसका इकरार करते हैं किसका, फ़इन्हुम अताऊ कलिदारिक, अगर वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार करते हैं तो उनको बताओ कि अल्लाह ताला ने दिन और रात में उन पर पांच नमाजें फर्ज की हैं। अगर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इनकार करे तो नमाज है नहीं। इसीलिए इस्लाम पहली शर्त है। इस्लाम क्या है? पहली शर्त है, यानी काफिर अगर नमाज पढ़ेगा तो कबूल नहीं होगी, सही नहीं होगी। दूसरी शर्त है अक्ल। अक्ल क्या मतलब? पागल ना हो इंसान, इंसान पागल ना हो, अक्ल होना जरूरी है ना इसमें, क्योंकि नमाज में अरकान है, रुकू क़याम सजदे वगैरह एक अफ़ाल है ना, मखसूस आमाल। नमाज की तारीफ क्या है, डेफिनेशन, मखसूस आमाल मखसूस तरीके से मखसूस औकात में अल्लाह की इबादत करते हुए अदा करना, ठीक है। चलिए तो अक्ल का होना ज़रूरी है, और इसकी दलील अबू दाऊद की वो मशहूर हदीस रफ़ी अल कलम अन थलाथ, नबी सल्लम ने फरमाया कि तीन लोगों पर से अल्लाह तबारक व तआला ने कलम को उठा लिया है, और उन तीनों में से एक आप ने फरमाया मजनून हत्ता युफ़िक, पागल जब तक कि वो ठीक ना हो जाए, क्योंकि वो पागल है उसके पास अक्ल नहीं है, जुनूनी है, तो वो नमाज पढ़ेगा तो उसकी नमाज सही नहीं होगी, वो सही नमाज नहीं पढ़ सकता। तो ये शर्त है नमाज में। उसके बाद तमीज़, सिन तमीज़ यानी बालिग, बाज़ उलमा ने बालिग कहा, शेख ने सिन तमीज़ का समझ बूझ की उम्र को पहुँचना, ये भी उसी हदीस में जो अबू दाऊद की हदीस में है, अस्सबी हत्ता यहतलिम, बच्चा जब तक कि वो बालिग ना हो जाए, सिन तमीज़ को ना पहुँचे, तो उस वक्त उस पर नमाज फ़र्ज नहीं होती है। नमाज की शर्तों में से यह है कि वो सिन तमीज़ को पहुँचे। रफ़उल हदथ, नापाकी को दूर करना, नापाकी ठीक है, जिस्म या कपड़े को नापाकी लगी हुई हो तो ऐसी सूरत में उसको दूर करना, रफ़उल हदथ। और एक वज़ू करना, गुस्ल, अगर गुस्ल आप पर वाजिब है तो गुस्ल करना, वज़ू अगर टूट चुका है तो वज़ू करना, ठीक है। रफ़ हदथ, नापाकी को हटाना, नापाकी को दूर करना, और इसकी दलील सही मुस्लिम की हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसमें फरमाया कि ला यक़बलुल्लाहु सलातन बिगैरी तहूर, बगैर तहारत के पाकिजगी के बगैर अल्लाह तबारक व तआला नमाज को कबूल नहीं करता है। उसके बाद पांचवीं शर्त है इज़ालतुन नजासा, बदन या कपड़े से नजासत को दूर करना। क्या आपके बदन में या कपड़े में अगर गंदगी लगी हुई है, गंदगी नजासत, तो उसको हटाना दूर करना। इसकी दलील शेख ने दी है मुस्लिम अहमद की, इब्ने माजा की हदीस,
एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने पूछा क्या मैं उस कपड़े में नमाज पढ़ सकता हूँ जिस कपड़े में मैंने अपनी बीवी से हमबिस्तरी की है। देखिए सवाल देखिए, ठीक है, जिस कपड़े में अपनी बीवी से हमबिस्तरी की है उस कपड़े में नमाज पढ़ सकता हूँ क्या? सवाल समझ में आ गया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नाम हाँ, लेकिन अगर उसमें कोई नजासत तुम देखो तो उसको धो लो। कपड़े में नमाज पढ़ सकते हो, लेकिन अगर आप लुंगी है या पैजामा जो भी है उस कपड़े में पहन सकते हैं, नमाज पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर उसमें नजासत नजर आ रही है, ठीक है, कुछ कतरे कुछ धब्बा नजर आ रहा है, उसको क्या करना? धो लेना। अब मसला लुंगी है, अंडरवेयर है, मिसाल मसाइल बहुत सारे हैं। अब क्या बोलेंगे उसको, एहतलाम हो गया नौजवान को, तो अंडरवेयर नापाक हो गया, मिसाल भाई लुंगी नापाक नहीं है, या क्या बोलते हैं उसको, बरमूदा जो है नापाक नहीं हुआ, उसको गंदगी नहीं लगी है, पूरा निकाल के फेंक देते हैं जरूरी। जिस हिस्से पर गंदगी लगी हुई हो कपड़े के, उसको उस नजासत को दूर करना जरूरी है। ये नहीं कि पूरा कपड़ा धोना जरूरी है, जरूरी एक चीज आप धोते हैं आप दूसरा पहनते हैं, ये आपका मसला है, एक चीज जायज या नाजायज वाला मसला होता है। चलिए छठी और शर्त यह है कि सतरुल औरा, सतरुल औरा सतर छुपाना। अब इसमें तफसील अपनी जगह, बहरहाल वक्त चुके हो रहा है, कल इंशाल्लाह थोड़ा सा इस पर वजाहत करेंगे। सतरुल औरा पर मर्द का औरा अलग है, औरत का औरा अलग है, मर्द का सतर अलग है, औरत का सतर अलग है, औरत का सतर क्या है, मर्द का सतर क्या है, कल इंशाल्लाह इस पर रोशनी डालेंगे, ठीक है। ये शर्तों में से है और उसकी दलील भी जो है सूरह आराफ की आयत, इन्होंने जिक्र किया, या बनी आदम खुदो ज़ीनतकुम इंद कुल्ली मस्जिद, ए आदम के औलाद तुम हर नमाज के वक्त अपनी जीनत को इख्तियार करो। सातवीं शर्त नमाज के लिए है दुखुलुल वक्त, और ये बहुत अहम है, वक्त दाखिल होना। हर नमाज के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त जिक्र किया हदीसों में, तो वक्त दाखिल होगा तो नमाज होगी, वरना नहीं होगी। अब फजर की नमाज पढ़ सकते हैं? नहीं पढ़ सकते। 11:30 बजे जोहर की नमाज कल पढ़ सकते हैं? नहीं पढ़ सकते। वक्त का दाखिल होना शर्त है। औरतें खास तौर से तवज्जो दें, बहनें आपको मालूम होना चाहिए कि नमाजों के औकात क्या हैं, चेक कर लें, उलमा से पूछ लें। नमाज का वक्त स्टार्ट हुआ, अजान से स्टार्ट होना जरूरी है, अजान जो है कभी पहले कभी आखिर से दी जाती है, नमाज का वक्त दाखिल होना जरूरी है। नमाज का वक्त, जब नमाज का वक्त स्टार्ट हो गया आप नमाज पढ़ लीजिए, चाहे अजान हो या ना हो। चलिए आठवां सेकंड लास्ट, इस्तकबालुल क़िबला, क़िबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना, यह भी नमाज की शर्तों में से है। अगर नहीं मालूम कर सके, ट्रेन में जा रहे हैं कोशिश करना है, नहीं मालूम हो सका, या प्लेन में नहीं मालूम हो सका है, सऊदी एयरलाइंस में तो बताते हैं क़िबला इधर उधर, लेकिन बाज़ एयरलाइंस में नहीं बताते हैं, पता ही नहीं चलता है कि प्लेन का रुख जो है, प्लेन का रुख एक तरफ है हवाई जहाज का, और क़िबला किस तरफ है नहीं मालूम है, नमाज का वक्त हो गया तो, चूंकि ये इस्तिता वत्तकुल्लाह मस्ततातुम, तो इस्तिता हम नहीं मालूम कर सकते हैं, तो फिर जिस तरफ प्लेन का रुख हो या ट्रेन का या बस का रुख हो हम नमाज पढ़ सकते हैं। आखिरी शर्त है नीयत, नीयत भी नमाज के लिए शर्त है, और नीयत किसको कहते हैं? दिल के इरादे को नीयत कहते हैं। किसको? दिल के इरादे को नीयत कहते हैं। दिल से इरादा करना कि मैं फ़र्ज़ नमाज पढ़ रहा हूँ या वितर नमाज पढ़ रहा हूँ। बाल लोग ज़बान से अल्फाज की शक्ल में नीयत करते हैं, जबकि ये गलत है। ज़बान से अल्फाज की शक्ल में ना उसको अरबी ज़बान में नीयत कहा गया, और ना ही कुरान और हदीस से इसका कोई सबूत मिलता है। अच्छा फिर कैसा करना? कभी हम वितर भी पढ़ते, कभी सुन्नत भी पढ़ते। ये वितर पढ़ेंगे, दिल में वितर की नीयत कीजिए आप। फर्ज पढ़ेंगे, फर्ज की नीयत। जनाजा पढ़ेंगे, जनाजे की नीयत कीजिए। नीयत होती है, आपको टमाटर लाना है, टमाटर की नीयत करके निकलते, समझाने के लिए मसला। आपको आलू लाना है, आप सोचते मैं जाऊंगा अभी, बेगम बोले देखो तरकारी में भी जो भी अच्छी चीज है वो लेके आओ भाई, जरा बहुत दिनों से जो गोश गोशी चल रहा, दावत बहुत ज्यादा हो गए, जरा तरकारी खाएंगे। आप तरकारी के लिए निकले आप मार्केट, आप सोच रहे हैं, नीयत कर रहे हैं टमाटर की, आगे मीरालम मंडी आई तो आपका इरादा आलू पर आ गया, बदल गया ना इरादा, तो नीयत है। अब टमाटर की नीयत कीजिए, टमाटर लाइए, आलू की नीयत है आलू लाइए, भिंडी की नीयत है भिंडी लाइए, ये मैं खाता हूँ वो चीज़ें हैं, बैगन की नीयत है वो भी खा सकते हैं, बैगन की नीयत की, तो नीयत जो है आप फर्ज नमाज की नीयत है, अभी ईशांगी रजा होगी ना इंशाल्लाह, नमाज की नीयत, नमाज उसके बाद दो रकात सुन्नत, फिर वितर घर में इंशाल्लाह पढ़ेंगे या सुन्नत वितर, तो उसकी नीयत कीजिए आप, मसला खत्म है। अल्लाह ताला हम सबको इल्म नाफ़े अमल सालेह की तौफीक अता फरमाए। सिलसिला जारी है, होमवर्क ये है कि सवालात जवाबात आपको याद करने हैं, नमाज की शर्तों तक जो सवालात हैं मुज़क्किरे में उसके जवाबात याद कर लें। आइंदा हफ्ता इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी नमाज के वाजिबात को लेकर, और ये भी अहम मसला कि अगर रुकन छूट जाए तो क्या करेंगे, वाजिब काम नमाज का कोई छूट जाए तो क्या करना है, अगर नमाज की सुन्नतों में से कोई सुन्नत छूट जाए तो क्या करना है, यह भी बड़ा अहम तरीन मौजू है जो आइंदा हफ्ता इंशाल्लाह आपकी खिदमत पे पेश किया जाएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर। कफ़ारतुल मजलिस पढ़ लें, उससे पहले माज़रत के साथ कबल इसके कि हम कफ़ारतुल मजलिस पढ़ें, उस्ताद मोहतरम फजीलतुश शेख अमीर मोहतरम अमीर सूबाई जमीयत अहले हदीस।